What's going on, guys? Welcome back to the channel. Hope all of you are doing pretty good. And this video I'm making after a long time. If you look at my YouTube pe last video, dekho, to wo bahut hi pehle tha. So welcome to me as well on YouTube. And yes, Diwali is around the corner. Aaj Dhanteras hai aur 2 din baad Diwali hai. And I am here to give you some tips regarding how you should eat or how should you take your diet during this holiday period or Diwali ke time. So yes, I'm going to give you some tips around that. But disclaimer, first मैं बोल देना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे इसलिए हो, ये वीडियो इसलिए देख रहे हो कि आपको लग रहा है कि he'll say us to restrict anything or completely avoid things you love or things that we all love, sweets and samosas and kachoris in this holiday period, तो वो नहीं होने वाला. The disclaimer is yes, you are gonna gain some weight in this holiday period, and it is okay because I have always said that do your fitness around your life, don't do your life around your fitness. So this is life, socializing, going out with friends, families, and enjoying the holiday season, enjoying the festive season. So yes, aap thoda weight gain karne wale ho. But these tips which I'm going to present in front of you will help you कि आप ज़्यादा दूर ना चले जाओ अपने fitness से, and you can maintain, you can be very close to your fitness, so that when you come back to your fitness, to your nutrition, your diet, your training, तो आपके लिए वो easy हो जाए, वो transition करना बहुत ही easy हो जाए. So yes, without any further ado, let's start the tip number one. So the first tip here is have high protein diet throughout the day. So what it means is the basic principle of energy balance. The energy you take in and energy you take out. And these sweets, the samosas and kachoris are very high in calories and are very high in carbohydrates and fat as well. So what I would suggest is throughout the day, जितने भी मील आप ले रहे हो, हैव अ हाई प्रोटीन मील. हाई प्रोटीन, वो भी प्रोटीन ऐसा विच इज़ वेरी लो इन कैलोरी एंड विच इज़ वेरी लो इन फैट एज वेल, सो दैट यू कैन हैव दैट स्पेस ऑफ योर स्वीट्स, योर समोसा, योर कचौरीज, वट एवर यू लाइक, यू कैन फिट इन योर डाइट दैट. एंड आप जो नॉर्मल कार्ब्स खाते हो, जो नॉर्मल फैट्स खाते हो थ्रू आउट द डे, एग्जाम्पल राइस हो गया आपका, ओट्स हो गए, वो सब थोड़ा कट डाउन कर दो. And have your meal purely protein based, so that when you eat all these sweets and samosas and kachoris, then you will fill those carbs, you will fill those fats inside your total daily caloric intake, and that way you won't go overboard on these food. And and this time your protein shake will come in handy, because your protein shakes are high in protein, very low calorie, very low in carbs, very low in fats, so that you can have that pure source of protein, and then you can keep your carbs and your fat intake for these all the food around you in this festive season. You can enjoy those food and you can be around your fitness, you can maintain your fitness in that way. So foods like your protein shakes, have 2 scoops every day, and then eggs are very good source of protein which are very low in calorie. You can have egg whites which is also low in your fat and high in protein. You can have lean meat. If you are eating meat, you can have lean meat. You can have soya beans or soya chunks, which are high in carbs, but it is very high in protein as well if you are vegan or if you are vegetarian. So there are a lot of source of protein you can have. You can have high protein diet. Keep high protein diet throughout this festive season, because it will help you to preserve your muscle. You won't have that muscle loss, and you can enjoy the food around you. So the first step is have a high protein diet. Second is eat everything in moderation. Moderation is the key here. It is tempting because in front of you, on your table, there are lots and lots of varieties of food in this festive season. जलेबी, लड्डू, समोसा, कचौरी और बहुत सारी वेराइटीज़ होती है. इट्स वेरी टेम्पटिंग टू ईट एवरी थिंग एंड इन अ लॉट ऑफ क्वान्टिटी, बिकॉज यू हैव बीन डाइटिंग, एंड आप जब ये सब देखते हो तो आपको वो टेम्पटेशन होता है कि मैं सब खा लूँ. बट हियर यू हैव टू हैव दैट
थिंग इनसाइड यू, वो जो विल पावर आपका है वो थोड़ा काम आएगा कि आई हैव टू ईट, आई हैव टू एन्जॉय द फूड एंड नॉट गो ओवरबोर्ड विद इट. सो एन्जॉय एवरीथिंग इन मॉडरेशन. थोड़ा लड्डू, थोड़ा समोसा, थोड़ा कचौरी, थोड़ी जलेबी, वो सब आप एन्जॉय कर सकते हो अगर आप एक मॉडरेशन में आप खाओ, सो दैट यू वोंट गो ओवरबोर्ड ऑन योर कैलोरिक इनटेक, बिकॉज एवरीथिंग कम्स डाउन टू योर कैलोरिक इनटेक. एंड ये शुगरी जो स्वीट्स होते हैं, जो फैटी फूड होते हैं, वो ज़्यादा कैलोरी अपने अंदर डालते हैं, विच आर वेरी कैलोरी डेंस फूड. सो सब चीज़ मॉडरेशन में रखो, सो दैट आपको वो रिग्रेट ना हो कि आपने यार खाया नहीं. यू कैन एन्जॉय ऑल द फूड वाइल मेंटेनिंग योर फिटनेस एंड वाइल नॉट हैविंग दैट रिग्रेट कि यार मैंने नहीं खाया, हमेशा डाइट करता रहता हूँ, ये क्या है. सो यू कैन एन्जॉय द फेस्टिव सीजन विथ योर फ्रेंड्स, विथ योर फैमिली, वाइल एन्जॉइंग एवरीथिंग. सो मॉडरेशन इज द की हियर. सब कुछ एन्जॉय करो बट थोड़ा थोड़ा. यस. थर्ड इज, इफ यू आर अ डाइटर हु इज लाइक ऑल इन, कुछ भी सामने पड़ा हो आपको कुछ फर्क नहीं पड़ता है, सो बी इट, डू दैट. आई एम दैट काइंड ऑफ पर्सन कि मेरे सामने कुछ भी रखो, आई डोंट केयर. मुझे वो टेम्पटेशन नहीं होती, मुझे वो रिग्रेट नहीं होता कि मैं ये खा लूँ वो खा लूँ. इफ यू आर अ हाई डाइटर और यू कैन मेंटेन योर डाइट इन दिस फेस्टिव सीजन, तो आप वो भी कर सकते हो, देयर इज नथिंग रॉन्ग इन इट. बट द की हियर, द की वर्ड इज रिग्रेट, कि आप हार्ड को डाइट कर रहे हो, इतने सारे आपके फ्रेंड्स आए, आपके फैमिलीज आए, वो आपके सामने सब खा रहे हैं, तो आपको रिग्रेट नहीं होना चाहिए कि यार वो खा रहा है तो मैं क्यों नहीं खा रहा. यू डोंट हैव टू हैव दैट रिग्रेट इनसाइड यू, यू डोंट हैव टू एनवी देम कि कल उनको डायरिया हो जाए, ऐसा नहीं करना है. सो ईट योर फूड, ईट इफ़ यू वॉन्ट टू ईट, ईट इन मॉडरेशन. इफ़ यू आर अ हाई डाइटर, लाइक यूर अ हार्ड कोर डाइटर, एंड इफ़ यू कैन मेंटेन योर सेल्फ, यू कैन हैव दैट विल पावर टू अवॉइड एवरीथिंग विदाउट एनी रिग्रेट्स, दैन डू दैट. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन इट, बट द की वर्ड हियर इज रिग्रेट. अगर आपको है कि मैं खाऊँ, सो बी इट, इट्स हॉलीडे टाइम, इट्स टाइम टू सेलिब्रेट द फेस्टिवल, डू इट. So yes, third is, if you're that kind of dieter, do it, but without any regret. Fourth is, keep your hydration up, because hydration is the key. आप जो sugary sweets खाते हो तो आपको hydration की ज़रूरत होती है because of all the sugar inside your body. And second is, it will keep you full. तो अगर आपको पता है कि आपके family वाले आने वाले हैं जल्दी, आपके friends आने वाले हैं, they will force you or you will have to eat with them the sweets and the kachori and the samosas, then have a good hydration. Aap pani pee sakte ho wo meal ke pehle, zyada pani pee sakte ho. You can have lot of water before that meal, so your stomach is half full, at least half full. So agar aap pet bhar ke bhi wo khate ho to aap बहुत ज़्यादा नहीं खा सकते, बिकॉज योअर स्टमक वॉज ऑलरेडी फुल विद द लिक्विड, विद द वाटर यू हैव हैड बिफोर द मील. सो ज़्यादा पानी पियो, ज़्यादा हाइड्रेशन अपनी बॉडी को रखो. द वन थिंग इज दैट इट विल कीप योर बॉडी हाइड्रेटेड इन दिस बिटवीन ऑल दिस शुगरी थिंग्स एंड वो सब. एंड द सेकेंड इज, इट विल कीप योर बॉडी फुल, इट विल कीप योर स्टमक फुल दैट वे. Yes, you think that आपने बहुत खा लिया है, but originally what happens inside your body is वो जो बहुत आपको जो full feeling आ रही है वो आधी तो पानी से है, and so that you haven't taken so much of calories. जो आप सोचते हो कि मैंने बहुत ही खा ली, इतनी सारी कैलरी ली, but आपने इतनी सारी कैलरीज नहीं ली होती in general, because your stomach was full with water half the time. So keep yourself hydrated. Keep drinking water, और सब मिल के पहले अगर आप थोड़ा पानी पी लो या एक या दो ग्लास पानी पी लो, तो वो जो कैलरी ओवरबोर्ड होने की डर है आपको वो नहीं होगा. यू कैन मेंटेन योर कैलरी, यू कैन बी लिटिल बिट ओवरबोर्ड बट ज़्यादा नहीं हो सकता, बिकॉज योर स्टमक इज ऑलरेडी फुल विद वाटर. सो येस, फोर्थ इज कीप योर सेल्फ हाइड्रेटेड. सो या एंड द फिफ्थ इज, वो मैंने लिखा भी नहीं यहाँ पे बट मुझे भी याद आया कि मार्केट में बहुत ही सारे ऐसे स्वीट्स हैं या ऐसे बहुत ही सारे खाने जो फेस्टिव सीजन पे आते हैं, विच आर
हेल्थ फ्रेंडली और फिटनेस फ्रेंडली बोल सकते हो, बिकॉज उनमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज़ होते हैं वो बहुत लो कैलोरी होते हैं और अच्छे इंग्रेडिएंट्स यूज होते हैं, और ऐसे इंग्रेडिएंट्स मिलते भी हैं मार्केट में जो आप अगर घर पे आप स्वीट्स बना रहे हो तो आप वो यूज़ कर सकते हो, सो दैट इट्स वेरी हेल्थ फ्रेंडली एंड वो बहुत ही कैलोरी डेंस नहीं होते, सो यू कैन यूज़ दैट, यू कैन सब्स्टिट्यूट योर हाई शुगरी स्वीट्स जो आप रेगुलरली खाते हो विद दोज काइंड ऑफ स्वीट्स which will help you to satisfy your taste buds and also you can enjoy the food and वो ज़्यादा calorie dense नहीं होते. So market में बहुत सारे ऐसे foods हैं, बहुत सारे ऐसे sweets आ गए अभी which are very friendly to your health and your fitness. So yes, you can choose with that as well. So ये मेरे 5 बहुत ही basic tips थे जो आपको help करेंगे टू स्टे अराउंड योर फिटनेस, बिकॉज येस मैं अभी भी ये अगेन एंड अगेन बोल रहा हूँ कि आप थोड़ा वेट गेन करने ही वाले हो एंड इट्स पार्ट ऑफ लाइफ. अगर आप एक फेस्टिव सीजन में जा रहे हो एंड यू आर नॉट गेनिंग एनी वेट देन यू आर नॉट एन्जॉइंग दैट फेस्टिव सीजन. सो इट इज़ व्हाट इट इज, यू हैव टू एन्जॉय दिस फेस्टिवल विद योर फ्रेंड्स विद योर फैमिली एंड ट्राई टू मेंटेन एज मच एज यू कैन, बट यू डोंट हैव टू रिस्ट्रिक्ट योर सेल्फ, यू डोंट हैव टू टेल योर सेल्फ कि नहीं यार मुझे ये नहीं खाना है बिकॉज ऑफ माई हेल्थ बिकॉज ऑफ माई फिटनेस सब गेंस चले जाएंगे. डोंट हैव दैट माइंड सेट, डोंट हिट द पैनिक बटन, बिकॉज गेस वॉट, अगर आपने पहले ये चीज़ किया है, इफ़ यू आर मेंटेन योर वेट, इफ़ यू आर इन टू दैट फेज इन टू दैट जोन कि आप बहुत ही अच्छे लग रहे हो वेरी मस्कुलर, तो आप फिर से वो कर सकते हो, यू हैव द एबिलिटी टू डू दैट. सो इट्स द मैटर ऑफ टाइम कि आफ्टर व्हेन एवरीथिंग इज फिनिश्ड, आफ्टर दिस हॉलीडे सीजन इज फिनिश्ड, यू कैन स्टिल कम बैक टू योर रेगुलर शेड्यूल ऑफ योर न्यूट्रिशन ऑफ योर ट्रेनिंग एंड यू कैन गेट बैक टू शेप बिकॉज यू हैव डन इट बिफोर एंड यू कैन डू इट अगेन. बट राइट नाउ इट्स टाइम टू एन्जॉय द फेस्टिव सीजन विद योर फ्रेंड्स विद योर फैमिली. अगेन enjoy your festive season, enjoy it with your friends, your family, and this is from my side. Thank you guys for watching this video. Happy Diwali from my side to your family, to yourself, to your friends, everyone, and I'll see you until next time. Have a safe Diwali and happy Diwali, and I'll see you until next time. Goodbye and take care.